सारी दुनिया का प्यार एक तरफ और एक मर्द का अपनी बाइक के लिए प्यार एक तरफ। लिख के दे सकती हूँ, एक मर्द के पास खुद के लिए ना ढंग का एक साबुन, ना शैम्पू, ना बॉडी वॉश होगा, लेकिन अपनी बाइक के लिए उसके पास कलर कंडीशनर, कलर सॉफ्टनर, और ये ब्रश, वो ब्रश। भाई साहब, खुद के कपड़े साल में एक बार लेता होगा, लेकिन बाइक की सीट जो इत्तू सा ऐसे उसमें दरार आ गई ना, चेंज कर देगा। भाई खुद की हवा कितनी ही टाइट हो, लेकिन बाइक की हवा कभी कम नहीं होती उसकी। तुम एक्सीडेंट ले लो, जब एक लड़की रोड पे गिरती है ना, तुम उठ के ऐसे कपड़े उपड़े ठीक करेगी, सब करेगी। आप याद करो, जब आपने किसी मर्द को रोड पे गिरते देखा है, उठ के सबसे पहले बाइक देखेगा कि बाइक में क्या हो गया। ये कैसा टॉक्सिक प्यार है भाई, क्या चल क्या रहा है।